क्या आपको लगातार खांसी, सीने में जकड़न या सांस लेने की शिकायत है? हो सकता है ये साधारण सर्दी खांसी न होकर फेफड़ों की एक गंभीर बीमारी हो, जिसको आजकल पॉपकॉर्न लंग या ब्रोंकियोलाइटिस ऑब्लिटरंस कहा जाता है। जो लोग वेपिंग या ई सिगरेट का इस्तेमाल करते हैं या औद्योगिक क्षेत्रों में काम करते हैं और नाइट्रिक ऑक्साइड, अमोनिया, क्लोरीन या हाइड्रोक्लोरिक एसिड के संपर्क में आते हैं, उसमें यह बीमारी होने की प्रबल संभावना होती है।